मराठा आरक्षणावरील शिंदे समितीला सहा महिन्याची मुदतवाढ असून मनोज जारांगे यांच्या मागण्यासंदर्भात बैठकीत चर्चा केली जारांगे यांच्या मागण्याबाबत पुन्हा बैठक घेणार जारांगे यांच्या मागण्याबाबत आम्ही सकारात्मक उपसमितीच्या बैठकीनंतर राधाकृष्ण विखे पाटील यांची पत्रकार परिषदेत माहिती समितीच्या आव्हानापर्यंत त्यांनी थांबावाश खूप महत्त्वाचं विधान आता या सगळ्या घडामोडीनंतर राज्यातल्या ओबीसी सावध व्हावं अशा पद्धतीने जर कोणी अल्टीमेटम देतो आं असे आंदोलन राखत असतील तर ओबीसीला देखील प्रकाश आंबेडकर साहेबांनी काय सोडवलं कोणत्याही आरक्षणामुळे आणि कोणाच्या आरक्षणात आक्षेप करण्याचा प्रश्नच नाही त्यामुळं कोणत्या कोणत्या समाजाला आरक्षणामुळे दिल्यामुळे धोका निर्माण होईल विनाकारण मला वाटतं एक लोकांमध्ये तो गैरसमज पसरवण्याचा प्रयत्न होतो मला वाटतं आता अतिशय समेदिशील विषय आहे मला वाटतं प्रत्येकाने आपापल्या काही राजकीय मर्यादा ओळखून त्या संदर्भात विधान केले पाहिजे असं म्हणतो आदेश दिलेले आहेत की नवी मुंबई किंवा मार्केट असं असताना सुद्धा उद्याने पाडलेली आहे की मुंबईत येण्यासाठी कामा

न्यायमूर्ति शिंदे समिति की उनको समिति को एक्सटेंशन दिया जाए समिति मानती हो कि हमने माननीय छः महीने के एक्सटेशन गया हूँ और समिति उसके ऊपर दर्ज कर रही हैबाद का हैदराबाद गाजेटर हो या सतारा या मुंबई गाजेटर के बारे में वो तो न्यायमूर्ति समिति तय करेगी ऐसी रचना हो उसके उसके उपरांत कैसे आगे और हम जा सकते हैं तो प्रमुख माध्यम से तो आपने माननी है नौकरी की बात की अभी कुछ दो लोग रह गए उसको भी तीन महीने के माध्यम में किया है और सूर्यकांत देशमुख का जो मर्डर का बारे में उन्होंने कुछ जिक्र किया था उसकी तुरंत कार्रवाई होने की जरूरत है सबको जायजा है वन मेंबर कमेटी अपॉइंट की थी माननीय वित्तमंत्री जी ने विधानसभा में घोटा करके उसको भी अभी तीन महीने का अंतिमेंट दिया कमेटी में तीन महीने की तीन महीने में रिपोर्ट देना चाहिए सर रिक्वेस्ट कर रहा हूँ मैं समझता हूँ कि अभी तक अभी आज सरकार अपने पहल कर चुकी है आगे बढ़ रही है ये पॉजिटिव करे से पॉजिटिटिव करके सरकार आगे जा तो तो रही है मैं नहीं पार्टी ये करमान रहेगा वो आंदोलन का रास्ता छोड़ा सरकार को अभी सही पहले मना में अभी दुखी हुए समय लेना चाहिए और निश्चित रूप में वो करने की बात सत्या करेंगे बात तो थी दो थी थार थार था है। है। नहीं है क्योंकि वो मिलेंगे नहीं मिलेंगे लेकिन देश का त्यौहार बड़ा होता है बारिश की तरफ है को भी करनी पड़ेगी कहूँगा की अभी छह महीने की मदद तो हम लेके न्यायमूर्ति से रिपोर्ट आ रही थी हमारी समितिया भी गठित हुई दो दिन पहले तो एक आधा महीना लगेगा इसकी बात उसको दोबारा गौर करने की और सबसे बड़ी बात यह है कि मुख्यमंत्री बने देवेंद्र पटेल वो तो वो इतने पॉजिटिव है जितने निर्णय हुए हैं इसके मैं ये समझता हूँ कि मराठा समाज को आरक्षण पूर्ण के लिए उनका काफी अच्छा उसमें सपोर्ट रहा है प्रवरा न्यूजसाठी प्रतिनिधी पत्रकार परेश कापसे प्रवरा परिसर या यूट्यूब चॅनलला सबस्क्राईब करा